Hello students, welcome to MDC Learning. Today we will start with a part 3 of chapter number 1, that is Human Resource Management for standard TY BCom, and the subject is Commerce 6, that is HRM. So let's start. This is the image which I have taught you, right? The last lecture I have taught you regarding what do you mean by HRM and what are the functions we have to perform while we are into HR fields, correct? I hope no doubts as such. Let's move forward by seeing this picture, what we can understand. If you know that, by seeing this picture, we can understand this is an example. She's into HR department. She is just checking which person is suitable for that particular department. So when you see in this picture, as you see, this girl has got 4-star, this girl has got 4-star, but this boy has got 5-star. It means this boy is more suitable as compared to any other candidate. So she will choose this person while into that particular department. Clear? Now, this is a distinguish between traditional human resource management and strategic human resource management. What do you mean by traditional human resource management? Traditional human resource management is a traditional approach of managing human resources so as to achieve organization goals. इसके यहाँ पर उन्होंने बताया है कि traditional human resource management एक टाइप का ऐसा एक्टिविटीज़ हैं जो हम लोग शॉर्ट टर्म बेसिस के लिए ही हम लोग मोस्ट ऑफ टाइम पे कोशिश करते हैं हम लोग ट्रेडिशनल तरीके से हम लोग वर्कआउट कर सके. एज कम्पेयर टू स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, यहाँ पर हमें वी आर डूइंग the HR work which is more suitable for a current modern times, correct? Hum log, we are conducting a new strategies, we are using a particular strategies which are most suitable in today's world. The strategic human resource management is more compared, or strategic human resource management is more good or more perfect than a traditional human resource management. What are the controls? There exists a strict control over employees. ट्रेडिशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट नॉर्मली हम लोग एक से दबाव होता है कि नहीं आपको ऐसा ही वर्क करना है जैसे मैंने बोला आपको नॉर्मली उस पर ही वर्क करना है. लेकिन स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट ऐसा नहीं है. दे आर गिविंग यू मोस्ट ऑफ द फ्रीडम. वो लोग ने आपको लिबरलाइजेशन दिया हुआ है, लिबरल किया हुआ है आपको. आप जैसा चाहें, जैसे आपकी एक्यूरेसी लगे वैसा आप नॉर्मल काम को कर सकते हो. नेक्स्ट वन, टाइम हॉरिजन. ट्रेडिशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एज ए सेड शॉर्ट टर्म बेसिस पे होता है, एंड स्ट्रेटेजिक ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट वो शॉर्ट, मीडियम एंड लॉन्ग टर्म कोई भी तरीके से होता है, बट दे आर मोरली टोटल वो फोकस करते हैं कौन से टाइम फ्रेम में कौन सा काम वो कर सकते हैं. नेक्स्ट वन, दैट इज़ फोकस ऑफ एक्टिविटीज. ट्रेडिशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट मोस्टली फोकस ऑन एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड्स में ज़्यादा दे आर फोकसिंग ऑन. दे आर नॉट फोकसिंग मोस्ट ऑफ द प्लानिंग और इम्प्लीमेंटिंग. उस पर क्या वर्क हो सकते हैं, द स्ट्रेटेजिक दे आर थिंकिंग इट. SHRM, that is strategic human resource management, they are focusing on HR strategies and they are more focused on operational forces pe zyada wali workout karte hain. The next one, that is primary goal in THRM, that is ट्रेडिशनल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, इनका प्राइमरी गोल यही होता है कि हम लोग काम वर्क टू वर्क, हैंड टू हैंड नॉर्मली वर्कआउट करें, हम लोग ज़्यादा उस पर बिलीव करें, कंप्लीट सोर्स में काम करें. लेकिन SHRM में ऐसा नहीं होता है. वो लोग काम को तो वो लोग काम तो करना पसंद करते हैं, बट दे आर डूइंग अ वर्क इन अ प्रॉपर स्ट्रैटेजी एंड प्लानिंग के अकॉर्डिंग वो काम करते हैं, जिससे प्रॉपर तरीके से कुछ ना कुछ प्रोडक्टिविटी हो सके. क्लियर? सो दिस आर द टोटल 5 पॉइंटर्स which is most important answer of your chapter. Let's move forward. थोड़ा हम आगे आते हैं. Next topic for today, next continue topic, that is human resource planning. हम लोग को planning करना है. See, this is a very basic step. Without planning, I cannot implement the work which I have been scheduled. वो काम करने के लिए जो मैंने शेड्यूल किया है उसके लिए मुझे planning बहुत important है. आपको कोई भी एग्जाम्पल, जैसे विदाउट रूट्स द प्लांट्स और द ट्री कैन नॉट ग्रो, तो दिस इज द रूट्स ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. ठीक है, इमेज से आपको बहुत कुछ समझ में आ गया. दिस आर दे आर द पर्सन, दे आर जस्ट प्लानिंग विच इज परफेक्ट, विच इज़ नॉट परफेक्ट. इवन दे आर प्लानिंग ऑन विच डेट वी हैव टू डू अ पर्टिकुलर टास्क. क्लियर?
लेट्स आगे आते हैं हम लोग. दिस इज द मीनिंग ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग और मैन पावर प्लानिंग इज़ वन ऑफ द क्रूशियल एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. इट इज़ अ प्राइमरी एक्टिविटी ऑफ HRM. ऑल ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट एक्टिविटीज स्टार्ट विथ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. एज आई सेड दिस इज अ रूट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग मैनेजमेंट. तो विदाउट दिस इज अ रूट करेक्ट. तो अब विदाउट ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग क्या होता है, बहुत ही क्रूशियल एस्पेक्ट है. अब वो बहुत ही प्राइमरी है. विदाउट दिस प्राइमरी एक्टिविटी ना हम लोग कोई भी काम को स्टार्ट नहीं कर सकते. सपोज़ आई वांट टू मुझे खाना खाना है तो पहले मुझे खाना बनाना पड़ेगा. तो खाना बनाने के लिए मुझे वेजिटेबल्स एंड राइस एंड फ्लोर्स की रिक्वायरमेंट होगी. तो उसको मुझे उसको नॉर्मली कुक करना पड़ेगा. तो कुकिंग इज़ अ प्लानिंग. फिर जब खाओगे दिस इज़ ऑल जो मैं खा रही हूँ, मतलब वो जो मैंने काम किया उस पर मैं नॉर्मली वर्क कर रही हूँ. क्लियर. फिर यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग ऑल्सो गिव अस द टाइम राइट. वी नीड टू नो विच इज़ राइट टाइम विच इज़ अ रॉन्ग टाइम टू पर्टिकुलर टास्क के लिए कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है. विच पर्सन इज सुटेबल फॉर अ राइट जॉब, कौन सा सुटेबल है और किस तरीके से नॉर्मली यहाँ पे काम कर सकते हैं. फिर यहाँ पे लिखा है फ्रॉम HRP ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में मोस्ट ऑफ टाइम पे ये होता है कि अगर प्रॉपर तरीके से ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग करेंगे ना हमारा बहुत फ्यूचर क्या होता है प्रॉपर तरीके से बेस्ट हो जाता है. एंड हम लोग यहाँ पे कोई भी परेशानी नहीं होती है कोई भी काम को कम्प्लीट करने के लिए. क्लियर. आई होप नो डाउट्स यहाँ तक किसी को भी. फिर यहाँ पे लिखा है ऑन दिस इन्फॉर्मेशन, जो मुझे प्लानिंग में इन्फॉर्मेशन मिलता है ना उसके अकॉर्डिंग नॉर्मली मैं क्या करती हूँ, आइडेंटिफाई करती हूँ मेरे पास में कितने लोग हैं, मुझे कितने लोग की रिक्वायरमेंट है. सी मैं प्लानिंग इसलिए करती हूँ, एग्जाम्पल मैंने न्यू कंपनी ओपन की है. अभी मेरे न्यू कंपनीज के अंदर आई एम हैविंग एटलीस्ट सपोज वी आर ओनली फोर एम्प्लॉयज वी आर वर्किंग. आई नीड मोर टू और थ्री मेंबर्स टू बी अक्वायर इन माई टू बी सिलेक्टेड इन माई कंपनीज. तो डिमांड कितनी है दो या तीन लोग की, तो मैं उसी की प्लानिंग करके लोगों को रिक्रूटमेंट करूँगी, उनका मैं सिलेक्शन करूँगी. आई वोंट गो बियॉन्ड दैट, आई वोंट टेक बिफोर दैट. मतलब मैं उनसे कम भी नहीं लूँगी, ना ही मैं शॉर्टेज लूँगी, ना ही मैं सरप्लस लूँगी. क्लियर. तो ये प्लानिंग के लिए बहुत सारे इंपॉर्टेंट है. एंड दिस आर द स्टेप्स ऑफ माई रिसोर्स प्लानिंग. आई एल मैं बहुत सिंपल तरीके से आपको नॉर्मली एक्सप्लेन करती हूँ. द वेरी फर्स्ट इज़ प्लानिंग. हम लोग प्रॉपर तरीके से यहाँ पे पहले प्लानिंग करते हैं तो ये हमारा सबसे पहला स्टेप है. सेकेंड जब प्लानिंग करूँगी मैं फोरकास्ट करूँगी, मैं इतना कितनी मैं सप्लाई फोरकास्ट मतलब ध्यान रखूँगी. ये मेरा सेकेंड है, ये मेरा थर्ड है. वाई दिस इज़ थर्ड, जितना मेरा प्लानिंग फॉर रिक्वायरमेंट होगी उतना मेरा यहाँ पे सिलेक्शन होना चाहिए. अब एग्जांपल मेरे यहाँ पे सिलेक्शन हो, यहाँ पे रिक्वायरमेंट है दो लोगों की, सप्लाई किया मैंने तीन लोग का, मतलब मैंने जब कंपेयर किया तो क्या हो रहा है मेरे यहाँ पे ज़्यादा आ रहा है, तो मुझे ज़्यादा नहीं करना है. तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, कंपैरिजन के टाइम पे यहाँ पे कोशिश करूँगी कि यहाँ जब मुझे दो लोग की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर दो लोग की सप्लाई होना चाहिए. तो दिस इज़ योर सेकेंड स्टेप, दिस इज़ योर थर्ड स्टेप. फिर मैं कंपैरिजन करूँगी दोनों का, दिस इज़ फोर्थ स्टेप. उसके बाद में मैं फिफ्थ स्टेप में डिफरेंस देखूँगी अगर ज़्यादा है कि फिफ्थ स्टेप के अंदर डिफरेंसेस आया. ओके अगर डिफरेंस आया तो दिस इज़ योर सिक्स स्टेप समझने के अंदर डिफरेंसेस आया तो अगर ज़्यादा है तो सरप्लस हो गया, दिस इज़ योर सेवन स्टेप. और कम होता है शॉर्टेज हो गया, एट स्टेप. फिर दोनों में कंपेयर करके दिस इज़ योर नाइन स्टेप. तो नौ स्टेप्स में हमारा नॉर्मल स्टेजेस ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग होता है. आई रिपीट, प्लानिंग में कितना करते हैं, पहले प्लानिंग करते हैं कितने लोग को लेना है कितने लोग को नहीं लेना है. मैंने रिक्वायरमेंट मिला, मैं अकाउंट्स डिपार्टमेंट की हूँ. आई सेड टू माई पीपल आई नीड थ्री पर्सन इंटू माई कंपनी, आई नीड थ्री पर्सन इंटू माई डिपार्टमेंट. सो जितना वॉट एवर हाउ मच आई हैव रिक्वायर्ड आई हैव टोटली फोकस्ड किया मैंने मेरे HR डिपार्टमेंट को, जितना मुझे सप्लाई किया. तो माई थ्री इज इक्वल्स टू थ्री, क्लियर हो गया. सपोज आई रिक्वायर थ्री बट दे हैव टेकन ओनली टू इन अ सिलेक्शन, तो वन इज स्टिल पेंडिंग. तो मैं दोनों को कंपेयर करूँगी, तीन बोला था दो मिला, वन इज स्टिल लेफ्ट. तो कंपेरिजन किया, दिस इज द फोर्थ स्टेप. नेक्स्ट उसके बाद में मैं यहाँ पे फिफ्थ स्टेप में क्या करूँगी, कंपेयर किया मैंने कुछ चेंजेस नहीं किया. मैं फिफ्थ स्टेप में देखूँगी अगर चेंजेस है तो नो डिफरेंसेस, अगर चेंजेस है तो मैं सिक्स स्टेप्स पे जाऊँगी और मैं डिफरेंस करने की कोशिश करूँगी. अगर ज़्यादा है तो मतलब सरप्लस है, दो तीन बोला चार लोग को ले लिया. फिर कम है दो तीन लोग को बोला दो लोग को दिया, मतलब मैंने यहाँ पे शॉर्टेज किया. तो अगर शॉर्टेजेस है तो मैं एक लोग को रिक्वायरमेंट करूँगी, अगर मैंने एक्स्ट्रा लिया है तो मैं उसको बोलूँगी दिस टाइम वी डोंट रिक्वायर, और मैं किसी और डिपार्टमेंट में उसको शिफ्ट कर दूँगी और मैं एक्शन लेने की कोशिश करूँगी. क्लियर. सो ये प्रॉपर तरीके से ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग किया जाता है. दिस इज़ अ स्टेजेस विच वेरी सिंपल. अगर आप प्रॉपर टेक्स्ट बुक से नॉर्मल अगर आप पढ़ोगे तो इट्स वेरी ईजी, यू विल अंडरस्टैंडेबल प्रॉपर वे. एंड अगेन इफ़ यू हैव एनी डाउट्स यू आर फील फ्री टू आस्क मी. ठीक है, टिल देन थैंक यू सो मच.